एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड के साथ रास्ते से जा रहा था। तभी लड़की को रास्ते पे एक भुट्टे वाला दिखाई दिया। लड़की लड़के से बोली, बेबी वो देखो भुट्टा, मुझे भुट्टा खाना है, प्लीज दिला दो ना। लड़का भुट्टे वाले के पास गया और बोला, भैया 2 भुट्टे कितने के दे रहे हो? भुट्टे वाला बोला, भाई 2 भुट्टे 300 के मिलेंगे। दाम सुनकर लड़का हैरानी से बोला, क्या 300 के? अभी रुक जाओ, मैं अभी आता हूँ। लड़का लड़की को साइड में ले गया और बोला, बेबी थोड़ी देर तुम यहीं रुको, मैं भुट्टा लेकर आता हूँ। लड़का भुट्टे वाले के पास जाकर बोला, क्यों भैया, बाजार में 20 रुपए में बिकता है भुट्टा, आप 150 रुपए का बेच रहे हो? भुट्टे वाला बोला, भैया कच्चा 20 रुपए का मिलता है और सिके हुए 150 रुपए के। लड़का बोला, हाँ तो एक काम कर, मुझे एक कच्चा ही भुट्टा दे दे। लड़के ने 20 रुपए देकर एक कच्चा भुट्टा ले लिया। अब समस्या ये आ गई कि उसे पकाएंगे कैसे। तभी लड़के के दिमाग में एक आइडिया आया। उसने भुट्टे को एक पॉलिथीन में पैक किया और कुर्सी पर रख दिया और अपने दोस्त को फोन करके बुला लिया। दोस्त आकर इस कुर्सी पे बैठ गया। अब लड़के का प्लान शुरू हुआ। उसने अपने दोस्त से बोला, भाई तुझे पता है मेरे दादाजी ने एक नई रेंज रोवर बुक कर दी है, और तुझे पता है जो हाईवे के पास जमीन थी ना, वह भी मेरे नाम कर दी। ये सब सुनकर दोस्त की जलन बढ़ गई और उसका दोस्त भारी मन से कराहते हुए बोला, भाई मैं चाहता हूँ कि जिंदगी में तू खूब तरक्की करे। इतना कहकर वह वहाँ से चला गया। जब लड़के ने पॉलिथीन हटाकर देखा तो क्या हुआ ये जानने से पहले अगले 3 सेकंड में आपके मम्मी पापा की उम्र 100 साल बढ़ जाएगी अगर आपने इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो। 3, 2, 1, go! अब ध्यान से सुनो। जब लड़के ने पॉलिथीन हटाकर देखा तो भुट्टा पूरी तरह से पक गया था। समझ रहे हो?